हेलो दोस्तों, आरपीएससी ऑनलाइन ए टू जेड चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आरएसएसएम ने बड़ी अपडेट आई है एलडीसी 2018 को लेकर। टाइपिंग टेस्ट के लिए बोर्ड ने जारी किए निर्देश, और किस प्रकार है निर्देश आप इस वीडियो में लास्ट तक देखना दोस्तों। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और लाइक करें वीडियो को। दोस्तों देखिए, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने ये देखिए लिपिक ग्रेड सेकंड ऑनलाइन परीक्षा के संबंध में दिशा निर्देश जारी किए हैं। और ऑनलाइन लिपिक ग्रेड सेकंड 2018 के द्वितीय चरण की टाइपिंग टेस्ट परीक्षा हेतु आयोग द्वारा कंप्यूटर उपलब्ध कराए जाने के एवज में कंप्यूटर शुल्क राशि 200 रुपये आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध होने पर लिपिक ग्रेड परीक्षा के अंतर्गत उपलब्ध लिंक के चयन पर ऑनलाइन जमा करवाएं और अभ्यर्थी स्वयं की सेवाएं विभाग की प्राथमिकता क्रम के बढ़ना सुनिश्चित करें। अभ्यर्थियों के लिए अन्य आदेश अनुसार है। इस दशा के अनुसार ब्रीफिंग दी जाएगी और आपको आशा करते हैं कि प्रथम फेज की परीक्षा के उत्तीर्ण के अभ्यर्थी को द्वितीय चरण में कंप्यूटर पर प्रायोगिक परीक्षा हेतु उपस्थित होना होगा। यह परीक्षा कंप्यूटर से ऑनलाइन ही ली जाएगी, जिसमें प्रश्न पत्र ऑनलाइन उपलब्ध होगा। और प्रायोगिक परीक्षा के अंतर्गत प्रश्न पत्र के 4 भाग होंगे। हिंदी गति परीक्षण के 10 मिनट में 25 अंक का होगा। 9 नंबर लाने पास होने के लिए अनिवार्य है। अंग्रेजी गति परीक्षण भी 10 मिनट का होगा। 25 अंक में से 9 नंबर लाने अनिवार्य है। हिंदी दक्षता परीक्षा होगी 10 मिनट की। 25 अंक में से 9 अंक लाने अनिवार्य हैं। और अंग्रेजी दक्षता परीक्षा भी होगी, जिसमें 10 मिनट में 25 में से 9 अंक, ये भी कुल मिला के 100 अंक का होगा। दोस्तों इस प्रकार है। और गति परीक्षण में आपको अभ्यर्थी को दोनों भाषाओं के प्रश्न पत्र के परिच्छेद एवं लाइनवार प्रदर्शित किया जाएगा। अभ्यर्थी को उक्त लाइनवार की टाइपिंग करना होगा। अंग्रेजी परिच्छेद में 500 शब्दों का होगा और हिंदी परिच्छेद 400 शब्दों का होगा। अंग्रेजी में प्रत्येक सही 100 शब्द पर 5 अंक निर्धारित होंगे और हिंदी में प्रत्येक सही 80 शब्द पर 5 अंक निर्धारित होंगे। दक्षता परीक्षा के मूल्यांकन प्रक्रिया केवल उन्हीं अभ्यर्थियों को सम्मिलित किया जाएगा जो गति परीक्षण के उत्तर अनुसार न्यूनतम अर्हता प्राप्त कर लेंगे। अभ्यर्थियों को मूल्यांकन हेतु अंक की गणना की प्रक्रिया करते थे एवं सामान्य त्रुटियों के अंक नहीं दिए जाएंगे, जिसकी सूची निम्नानुसार है। गलत वर्ण एवं शब्द अंक लिखना, वर्णों शब्दों एवं अंकों का छोड़ना, वर्णों शब्दों अंकों की पंक्ति को पुनरावृत्ति करना, विराम चिन्हों का यथावत प्रयोग नहीं करना, शब्द अंतराल की त्रुटि करना, अंग्रेजी के कैपिटल एवं स्मॉल लेटर का यथावत प्रयोग नहीं करना, हिंदी की मात्राओं का यथावत प्रयोग नहीं करना, मात्राओं के लिए गई अनावश्यक आवृत्ति जो लिखने में नजर नहीं आती हो किंतु कंप्यूटर गलत बताता हो। उदाहरण, स्कूल में LDY स्कूल LDVWW, इस प्रकार LDWY को भी सही माना जाएगा। वर्णों को टंकन के उचित नहीं करना, ई में ई के, इसमें यह सही माना जाएगा। दक्षता परीक्षण के डाटा एंट्री होगी और 25 नंबर का होगा। 10 मिनट का समय होगा आपके पास। अंग्रेजी टाइपिंग के लिए प्रचलित फ्रॉन्ट के प्रयोग किया जाएगा। हिंदी टाइपिंग के लिए कीबोर्ड डिस्प्ले शॉप 0.10 फ्रॉन्ट का उपयोग होगा। दोस्तों ये देख लीजिए आप दृष्टांत के रूप में। और इसकी संपूर्ण सूचना के लिए हमारे डिस्क्रिप्शन लिंक से आप ये डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों। और ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और वीडियो को शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।